हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो आवर चैनल आज मैं आपकी साथ सेर कर रही हूं चीस बोल की रेस्पी इसे बनाना भी ऐसान है तो चलिए सुरू करते हैं इसके लिए मैंने चार बड़े साइज के उबले वालू लिये हैं जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है ग्रेट किया और सो ग्राम के करीब चीस लिया है सिवी डाल देंगे एक बारी कटववा प्याज लिया है आप इसमें हरी मिट्स भी काट गर डाल सकते हैं टेस्ट के कोडिंग नमक डाल देंगे और हाप टीस्पून ब्लैक पेपर यानि की काली मिट्स पौडर डाल देंगे वन टीस्पून धनिया पौडर डाल देंगे और हाप टीस्पून लाल मिशे डाल देंगे आप टेस्ट के कोर्डिंग मसालों को कम यह जादा रख सकते हैं इसमें हरा दनिया भी काट कर डाल सकते हैं और इसे मिक्स कर लेंगे आप इसमें एक सिमिला मिर्च भी बारी काट कर डाल सकते हैं पाइंटिंग के लिए अब इसमें थोड़ा सा ब्रेड क्रम भी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखी बोल बन रही है इसे एकठा कर लेंगे और अब हातों को चिकना कर लेंगे और छोटी या बड़ी बोल त्यार कर लेंगे अगर आप इसमें बीच में चीज भरना चाहते हैं तो बीच में होल करके छोटा या बड़ा उसमें चीज भी भर देंगे और ऐसी सभी बोल त्यार कर लेंगे अगर आप इसमें जाना चीज बरना चाहते हैं तो होल थोड़ा बड़ा कर लेंगे अगर थोड़ा बरना चाहते हैं तो थोड़ा छोटा होल करेंगे यह देखिए सभी बोल त्यार कर लिए है बोल की कोटिंग के लिए बुसलेरी त्यार करेंगे पांच चमच मैदा डाल देंगे और एक चुटकी नमक और थोड़ा थोड़ा पाने डालते हुए इसका घोल त्यार कर लेंगे मेदे की ज़ंगर कोरन फ्लोर करक्ता है यूजि भी लोग सकते हैं.. आप मेदा और क्णो फ्लोर की आद्याधी मातरा भी ले शकते हैं.. गोल हमारा रेड़ी है.. एक प्लेट में थोड़ा से मेदा, और दूसरी प्लेट में ब्यद्ड करम कालेंगे कोटिंग के लिए.. अब एक एक बोल को मैधे में डस्ट करेंगे सलेरी में डिव कर लेंगे इसके बाद ब्रैड कर्म में कोट कर लेंगे और ऐस अनित आरे बोल टानरेों कर लेंगे अगे विर्चिति यह और यह देखिए हमारे सारे बॉल फ्राइगा करने के लिपर एक डाये है गेस की फिलम भी तेज ही रखेंगे और इसमें चीज बोल डाल देंगे, ओल हमारा गरम ही होना चाहिए, नहीं तो चीज बोल फटने का डर रहता है, यह देखिए बोल पे गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, इसे हम निकाल लेंगे, ऐसी हम दूसरा पैच भी त्यार कर लेंगे, चीज बोल हमारे रेड़ी है, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए, तो प्लीज लाइक और से जरूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, थैंस पार वाचिंग, बाब बाई झाल झाल झाल।